मित्रों, कई मौके ऐसे आए जो हम अपने दो चार मित्रों के साथ कन्नौज के किनारे किनारे गंगा से मिलने, बातचीत करने, टहलने लगा और एक लंबी दूरी तय की। मुझे याद आ रहा है कि शायद चौबेपुर तक हम लोग गए और गंगा के विभिन्न रूपों को देखने की चेष्टा की। बहुत सी कविताएं उसमें मैंने लिखी और उसकी कई कविताएं मेरी धर्मिक जैसी उस समय की महत्वपूर्ण पत्रिका में भी छपी थी। मैं फिर आपसे एक साझा करना चाहता हूँ, वो भी गंगा पर ही वो कविता है। इसका शीर्षक है खो जाऊँगा गंगे तुम्हारे साथ, खो जाऊँगा गंगे तुम्हारे साथ। आइए सुनाते हैं और आप सुने, शायद आपको अच्छी लगे। अच्छी लगेगा तो मुझे आशीर्वाद दीजिएगा, मेरे लिए दुआएं कीजिएगा। वर्षा की अद्भुत बूंदों को समेटे गंगा, श्वेत जलधारा में बहती जलकुंभी के साथ, तुम्हें अपने सपनों के साथ थिरकते देखा। शायद किसी बांध से छूटा हुआ तुम्हारा जल, शायद आज स्वतंत्र हुआ तुम्हारा कल। अविरल जलकुंभी के साथ उपनाई हुई भाग रही हो, उपनाई हुई भाग रही हो। इतनी भी जल्दी क्या है समुद्र से मिलने की, इतनी भी जल्दी क्या है समुद्र से मिलने की। मैं बाट जोते अविरल बहते देख रहा अपने संघाती के साथ। एक पल तो रुक जाओ, एक पल तो रुक कर देखो। वर्षा की अद्भुत बूंदों को समेटे गंगा, श्वेत जलधारा में बहती जलकुंभी के साथ, तुम्हें अपने सपनों के साथ थिरकते देखा। शायद किसी बांध से छूटा हुआ तुम्हारा जल, शायद आज स्वतंत्र हुआ तुम्हारा कल। अविरल जलकुंभी के साथ उपनाई हुई भाग रही हो। गंगा तुम कहाँ जा रही हो? इतनी भी जल्दी क्या है समुद्र से मिलने की। मैं बाट जोहते अविरल बहते देख रहा अपने संघाती के साथ। एक पल तो रुक कर देखो। आगे देखिए, सावन की घटा, बादलों की घटा सुहानी, ठंडी हवा तुम्हारे जल को स्पर्श कर गुदगुदाती है, बहरियाती है, मुस्कुराती है गंगा। सावन की छटा, बादलों की घटा सुहानी, ठंडी हवा तुम्हारे जल को स्पर्श कर गुदगुदाती है, बहरियाती है, मुस्कुराती है गंगा। जलकुंभी तो शर्माते हुए आगे बढ़ जाती है। गंगा कतराते हुए हमारे सखा संगाती को इतना तड़पा कर क्यों इठलाती हो? गंगा कतराते हुए हमारे सखा संगाती को इतना तड़पा कर क्यों इठलाती हो? देखो, देख रहे हैं तुमको, छू रहे हैं तुमको, तुम्हारी बूंदें छिड़क कर पवित्र कर रहे हैं तन मन को। सारा उस संकल मन भीग गया तुम्हारी जल बूंदों की आँखों से। अपनी आँखों से धो डाली है तुम में घुल कर साकार हुआ सपना, और तुम हो अपनी धारा में बेधारा समुद्र से मिलने चली जा रही हो। बड़ी अच्छी प्रक्रिया है। हम लोग यही करते हैं कि गंगा जब में जाते हैं और नहीं नहाते हैं तो जल छिड़क करके अपना तर्पण कर लेते हैं। उसी को लेकर के हमने लिखा है, देख रहे तुमको, छू रहे तुमको, तुम्हारी बूंदें छिड़क कर पवित्र कर रहे तन मन को। सारा संकल मन भीग गया तुम्हारी जल बूंदों की आँखों में। अपनी आँखें धो डाली है तुम में घुलकर साकार हुआ सपना, और तुम हो अपनी धारा में बेधारा समुद्र से मिलने चली जा रही हो। आगे देखिए, हमारे गंगा नदी के किनारे एक वटवृक्ष है जो महादेवी घाट पर बहुत लंबे चौड़े एरिया में बसा हुआ है। उस पर मैंने लिखा है, महादेवी घाट का वटवृक्ष कितने कालों से अपनी शाखाओं पर शाखाओं के साथ खड़ा तुम्हारे तट पर प्रतीक्षा में जीवित है। कि महादेवी घाट पर वटवृक्ष कितने कालों से अपनी शाखाओं के साथ खड़ा तुम्हारे तट पर प्रतीक्षा में जीवित है। असंख्य बार तुमने स्पर्श किया उसे, वह तृप्त हुआ नहीं। हर बार सावन में टटकी लगाए अपने पत्तों से तुम्हारा प्रक्षालन करता, बुला बुला कर बार बार नित्यानित ताकता, आ जाओ गंगा आ जाओ। और अंतिम है, वट वृक्ष की छाँव और रेत की धूल में खड़े अविस्मरणीय पल को समेटे संघाती के साथ लौट आया। वट वृक्ष की छाँव
और रेत धूल में खड़े अविस्मरणीय पल को समेटे संगा सगाती के साथ लौट आया, पर बहती जलकुंभी का साथ नहीं छूटा और न भूली जल की पवित्रता। मिल जाऊंगी तुम्हारे जल में कभी, स्वतंत्र होगी काया, लहरों के साथ बहते हुए समुद्र में मैं भी खो जाऊंगा गंगे तुम्हारे साथ, तुम्हारे साथ। मैंने ये कल्पना की है कि एक दिन मुझे भी गंगा जल में ही शायद विसर्जित होना पड़े, तो मैं भी तुम्हारे ही साथ मिल करके उस समुद्र में चला जाऊंगा, इसकी कल्पना की है। देखिए, बट वृक्ष की छाँव रतीली धूल में खड़े अविस्मरणीय पल को समेटे सगा सगाती के साथ लौट आया, पर बहती जलकुंभी का साथ नहीं छूटा और न भूली जल की पवित्रता। मिल जाऊंगी तुम्हारे जल से जल में कभी, स्वतंत्र होगी काया, लहरों के साथ बहते हुए समुद्र में मैं भी खो जाऊं गंगे तुम्हारे साथ, तुम्हारे साथ। इतनी भी जल्दी क्या है समुद्र से मिलने की, मैं बाट जोते अविरल बहते देख रहा अपने संगा सगाती के साथ, एक पल तो रुक जाओ, रुक कर देखो गंगे।